মই বিচাৰ নাই কৰে আপুনি বিলাকে লাকি আছে মই আপোনাৰ এমএলএ আছে মই আজিলৈকে কাকো মই ইন্ট্ৰোডিউস কৰা নাই মই এমএলএ আছে বুলি মই মাত্ৰ মই নিকামিন আছে বুলি মই মোৰ মা নামটো বাবা নামটো মই কৈ দিয়ে কেতিয়াবি মই নাই কৈ এমএলএ আছে বুলি কেলে মই এমএলএ তো হ'বই নোৱাৰে যেতিয়ালৈকে আপুনি নাই দিব যেতিয়ালৈকে আপুনি নাই বনাই দিব আপুনি মোক যেতিয়া ক'ব স্যাৰ আপুনি এমএলএ আছে ক'লে তেতিয়াহে মই জানে মই এমএলএ বুলি আদাৰৱাইজ মই কেতিয়াবি নাই কয় কলে আপুনি মানিব নেকি নাই মানিব ইটা এটুকে বেছি জনামেন সাব পলিসি কৰি আছে ডাইভাৰ্সিটি এৰি দিয়ক আপোনাৰ ইয়াৰ পৰা পুৰা খেদাইব কৈছে আপুনি য'ত কৈছে মই যিমান বিশ্বাস এইটো আপোনাৰ মাটি আছে আমি মানুহবিলাক এনে পাগল হয় এইটো মাটি মোৰ কৈ থাকে মাটিটো কাৰো মানুহৰ নাই আছে মাটিটো ঈশ্বৰে বনাইছে ঈশ্বৰৰ হয় আপুনি আগত এইজন মাটিতে কভাৰ কৰি কিনে খেতি পথাৰ কৰি আছে এটো মতে মোৰ বুলি কয় আপনার তো হবই না মাটি তো কোনোবা মানুহ হব নোৱাৰে এটো আছে বিজেপিৰ পলিসি তো এনেকা আছে ইন্ডিয়াৰ লিডাৰ পলিসি তো মই আপোনাক কৈ দিছে নৰেন্দ্ৰ মোদী সাহেব জি একটা মাত্ৰ পইণ্ট তো মই কৈছে ইয়াত যেটো বিজেপি লিডাৰ বিলাকে যেটো পলিসি প্ৰগ্ৰাম বনাই কিনে আপোনাৰ এনটি সোসাইটি বনাই কিনে যেটো কৰি আছে তো মই আপোনাক কৈ দিছে আৰু দুই নম্বৰে এটো বিজেপিয়ে কৈ আছে আপুনি বিলাক শুনিছে হ'বলা ইয়াত কিমান পাইছে পোৱা নাই মই জানা নাই নৰেন্দ্ৰ মোদী সাহেবে যেতিয়া প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হৈছিলে তেতিয়া সবৰ কান্ট্ৰিকে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে আমাৰ ইণ্ডিয়াতে গৰীব বেছি আছে যোন ধনী মানুহবিলাকে এলপিজি গেছটো যাৰ লগত 3টা 4টা 5টা আছে এইটো একটা ডোনেশ্যন দিব লাগে ই ডোনেশ্যন খুজি কিনে গৰীব মানুহ লগতে দিছে মোৰ বস্তুটো লৈ কিনে ৰেখা বাইদেউক দিছে ৰেখা বাইদেউক কৈছে মই দিছো বুলি বিশ্বাস কৈছে আপুনি ভাবি চাওক আকৌ একটা কৈছে গৰীব মানুহ লগতে মই গেছটো ফ্ৰী দিব কৈ কিনে আগত আমি যেতিয়া গেছটো ফ্ৰী নাই লৈছিলে হে কৈছে সিলিণ্ডাৰ দামটো 300 টকা আছিলে 400 টকা আছিলে যেতিয়া আপুনি গেছটো ফ্ৰী দি কিনে 300 টকা দামটো এটা 1500 টকা হৈ গ'ল আপুনি কৈছে কোনটো ভাল আছে 200 টকাটো ভাল আছে না 1500 টকাটো ভাল আছে কোনটো কমতি আছে 200 টকাটো না 300 টকাটো 1500 টকাটো আপনার আমার নিচিনা গরিব মানুষটো নাই পারিব কিনিবলে নাই পারিব আকৌ হেতৰ পলিসি আছে আপনাক ফুসলাই কিনে আকৌ নৰবতে পেলাব লাগে এটো পলিসি আছে হেকাৰণে বিজেপি তো আমাৰ স্পেশালি নর্থ ইস্ট কাৰণে বাল নাই নর্থ ইস্ট কাৰণে এনকি নর্থ ইস্ট আছে আপুনি এটা ৰিসেন্টলি শুনিছে কেক বুলি যেটো পাৰ্লামেন্টতে বাংলাদেশী যিমান আপনার মুসলমান আছে আসামতে পুরা বেগ ভোটার বেগ বনাবলে কাৰণে লগাই আছিলে আমাৰ এনপিপি পাৰ্টি তো কোল্ডেন সাতমান লিডাৰশিপতে দিল্লীত যাই কিনে এইটো ৰহাইছে নাই হলে আজি আপনার মাজত বি বাংলাদেশী মুসলমান বিলাক ভোট দি হবল আছিলে আমাৰ ইন্ডিয়াৰ নহয় বাংলাদেশী ভোট মুসলমান বিলাক তা আমাৰ এটো বিজেপি বিষয়ত আছে মই আগত কৈছে আপনার কংগ্রেস বিষয়টো নাই কব কেলে আমাৰ বৰ্ড অফিচাৰটো নাই আছে इता मैं अपना अपने तो होनी है इता लगे 10टा कैंडिडेट तो दिखाई नहीं देगा लोग दिखाए पब्लिक को जिसको मिलना था उसको मिला है इसलिए आज मेरा साथ में है सर जो है आपका क्या मुद्दा है इस बार इसका तो मुद्दा ये एक ही है वो हो गया कि वॉइस ऑफ द पीपल नॉर्थ ईस्ट रीजन का वॉइस बनना है हम लोग का पार्टी सेंट्रल में हम लोग का वॉइस उधर सुनाई नहीं देता यहाँ में हम लोग का पार्टी का मुद्दा यही है सेंट्रल में यहाँ में जितना भी प्रॉब्लम है उधर में हम लोग फोकस करें और दाइन बोरदुमसा का वॉइस बने आपको मालूम है यहाँ में ये मिनी इंडिया जैसे है इंडिया का जितना जाति है सब यहाँ में है तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ में है लेकिन दुख का बात है इंडियन पार्लियामेंट में
यहाँ का आवाज़ सुनाई नहीं देता है। तो एनपीपी पार्टी यहाँ का दुख तकलीफ को इसका आवाज़ बनकर असेंबली में, आपका लोकसभा में उठाएगा और बात करेगा। हमने देखा कि अभी हमारे भारतवर्ष में और अरुणाचल में कांग्रेस की कोई स्थिरता नहीं है, और जो कैंडिडेट हमको हमारे हाई कमांड ने दिया है उसका वो यहाँ का नहीं है, उसका रिमोट बाहर से चल रहा है। उसी कारण हमने एक सप्ताह उसका साथ में घूर के देखा है, वो जीतने वाला नहीं है और इसमें वो लोग मिसगाइड कर रहा है यहाँ का आदमी लोग को। इसलिए हमने चॉइस किया है कि जो जीतने वाला पार्टी है, जो समाज को देखने वाला है बोरदुमसा डायून का, उसी को साथ देगा बोल के आज हम ये एनपीपी बोल के नहीं, हम निक कामेंग को साथ देने यहाँ आया हुआ है। आपका साथ कितना सदस्य है जो आपका साथ ज्वाइन किया है? आज मेरा साथ लगभग हम लोग 700-800 आदमी है मेरा साथ में। तो मेरा जो मेरा साथ कांग्रेस का, सब कांग्रेस का है। तो मेरा ऑफिस बियर जितना है बोरदुमसा डायून का, जो ऑफिस बियर है आपका प्रेसिडेंट सेक्रेटरी मेंबर जितना भी है, एनएसयूआई का है, महिला का है, सेवा दल का है, जितना भी संगठन कांग्रेस का है, सभी लोग आज आके निक कामेंग का साथ उसी का लीडरशिप में हम लोग ज्वाइन कर लिया है। आप इसको लेकर जो आपका कैंडिडेट है, जो निक कामेंग है 49 बोरदुमसा डायून कंस्टिट्यूएंसी, आप किस तरह समर्थन दे रहे हैं और क्या डेवलपमेंट का उम्मीद करते हैं? हम आदिवासी वेलफेयर एसोसिएशन का प्रेसिडेंट का नाते हम आदिवासी का बहुत कुछ डेवलपमेंट करना है। ये 5 साल में हम लोग जो नहीं हुआ था पहले वो सब हम लोग किया है। ग्रास रूट लेवल से हम लोग का डेवलपमेंट हो रहा है। सड़क हुआ है, पानी का व्यवस्था हुआ है, स्कूल हुआ है, और बहुत लोगों को, गरीब लोगों को सीजीआई सीट मिला है और राशन कार्ड मिला है। और हम लोग का बहुत उम्मीद है जो कि निक कामेंग सर इतना विश्वास से काम करता है, तो हम लोग जितना आदिवासी है बोरदुमसा सर्किल में हम लोग उसी को सपोर्ट करने के लिए तय किया है और उसी को हम लोग जैसे भी करके जिताने के लिए हम लोग जोरदार लगा हुआ है। और आगे क्या डेवलपमेंट का उम्मीद कर रहे हैं? आगे हम लोग का बहुत कुछ प्रपोजल जो है डेवलपमेंट करने के लिए, जैसे कि सड़क हम लोग को पक्का बनाना है, किसी किसी जगह में अभी लाइट कोई जगह में नहीं पहुंचा, वहाँ लाइट पहुंचाना है, स्कूल नहीं बना है वहाँ में स्कूल बनाना है, आंगनबाड़ी सेंटर नहीं दिया है उस जगह में आंगनबाड़ी सेंटर देना है। तो इसी तरह से हम लोग का आदिवासी का बहुत कुछ समस्या है। तो उसमें हम लोग अभी जो भी कैंडिडेट कंटेस्ट किया है बोरदुमसा 49 डायून कॉन्स्टिट्यूएंसी में, तो जितना भी कैंडिडेट है हम लोग का निक कामेंग को ही हम लोग अच्छा देखा है। वही गरीब का समस्या को समझने वाला एक है। वही